चंदन जी, आपके लिए कुछ शायरी है। अगर आपको अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करना भूलें। तो चलिए चंदन जी सर बढ़ते हैं। जिंदगी से अपना हर दम छुपा लेना, जिंदगी से अपना हर दम छुपा लेना, खुशी ना सही गम गले लगा लेना, खुशी ना सही गम गले लगा लेना। कोई अगर कहे मोहब्बत आसान है, कोई अगर कहे मोहब्बत आसान है, तो उसे मेरा टूटा हुआ दिल दिखा देना, तू उसे मेरा टूटा हुआ दिल दिखा देना।